तो सबसे अच्छी चीज़ ये है कि WPS बटन दिया हुआ है इसमें, मतलब आप अपने वाईफाई के साथ वाईफाई के साथ ही अपनी वाइफ के साथ ही हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ब्रेकलेस अनबॉक्सिंग। तो ये हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं काफ़ी दिनों के बाद। लगभग 2 महीने तो हो ही गए होंगे जब से लॉकडाउन 1 स्टार्ट हुआ है। लॉकडाउन 3 चल रहा है, तो पता नहीं है कब तक चलेगा, मगर फ्लिपकार्ट चल चुका है लॉकडाउन 3 में। तो हमने एक ऑर्डर किया है। और अगर आप हमारे चैनल पे अभी न्यू है तो नीचे जाके सब्सक्राइब का बटन दबाएं, जो आपको रेड दिख रहा होगा, उस बटन को दबाएं और लाइक ज़रूर करें इस वीडियो को। तो वो देखते हैं क्या है, लाया जाए सामान। मुंह पर मार दे मेरे। वो अपने हाथ भी सैनिटाइज कर लें, क्योंकि पता नहीं कहाँ से चल के आया है ये प्रोडक्ट हमारे पास। तो इस बार वो नहीं होगा, हर बार नहीं होता है। तो पैकिंग तो इनकी जैसे कि है अच्छी होती है। इसके बिल पत्तर, मतलब बिल वगैरह है जो इसके, तो पैकिंग तो इसकी काफ़ी अच्छी है, बिल्कुल सील्ड है ये। पकड़ ले यार। तो ये हमारे पास जो प्रोडक्ट है, मैं पहले बताता हूँ। दिखने में पेन ड्राइव लग रही होगी आपको कि मैंने क्या पेन ड्राइव मंगा लिया, मगर ये बहुत ही काम की चीज़ है। जैसे कि मैं बताता हूँ आपको क्या है। ये TP-Link का ये वायरलेस USB अडेप्टर है। मतलब ये हमारा वाईफाई है। वाईफाई वो नहीं है कि ज़्यादा लोग समझते मॉडर्न में वाईफाई है, ये वाईफाई अलग है। तो ये जो प्रोडक्ट है ये आपको बताता हूँ क्या है। अगर आपके कंप्यूटर में इंटरनेट नहीं चल रहा है, सपोज आप नीचे रहते हो या ऊपर रहते हो, फर्स्ट फ्लोर पर रहते हो या ग्राउंड फ्लोर पर रहते हो, अगर आपका वाईफाई है जो मॉडर्न है वो नीचे लगा हुआ है और आपका जो PC है वो आपका फर्स्ट फ्लोर पे है, तो आप फर्स्ट फ्लोर पे कैसे वायर लेके जाओगे इतनी दूर। तो उसके लिए है ये बेसिकली हमारा ये है वाईफाई अडेप्टर। तो उसको हम फटाफट ऑन करते हैं मतलब ओपन करते हैं इसको। तो ये है TP-Link कंपनी का है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इसको हम फटाफट खोलते हैं, तो इसको सेट कर देते हैं। तो ये देखिए वर्ल्ड्स नंबर 1 प्रोडक्ट है ये। 8 साल तक, मतलब कंसेक्यूटिव 8 ईयर्स तक लिखा हुआ है। और जो सबसे बेहतरीन चीज़ मेरे को इसमें देखने को मिल रही है, सबसे ऊपर लिखा हुआ है इन्होंने कि 3 ईयर्स की इसकी वारंटी है। साथ में इन्होंने अपना टोल फ्री नंबर और ईमेल ID भी दी हुई है। तो इसकी जो खास बात यह है कि ये विंडोज़ 10 और मैक के साथ भी कंपैटिबल है। और जो इसका मॉडल नंबर है वो TLWN823N है। तो ये TP-Link का 300 Mbps मिनी वायरलेस N USB अडेप्टर है। तो मैं आपको बताता हूँ कि ये इसमें क्या क्या खास बात है। सबसे पहले तो इसकी खास बात यही है कि इसकी मैक्सिमम जो स्पीड है वो 300 Mbps की है। मतलब 300 Mbps ये आपके जो मॉडम से आ रही है वो स्पीड ले सकता है 300 Mbps तक। और इसका जो मिनी डिज़ाइन है जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी स्मॉल है, मगर इससे भी स्मॉल आते हैं, मैंने देखे हैं फ्लिपकार्ट पे। और इसमें जो सबसे अच्छी चीज़ ये है कि WPS बटन दिया हुआ है इसमें, मतलब आप अपने वाईफाई के साथ वाइफ के साथ ही अपनी वाइफ के साथ ही सॉरी अपनी वाइफ अब कट करते हैं इसको। तो ये WPS बटन इसलिए दिया है कि इसमें हम जो आपका वाईफाई के पीछे अगर आपने देखा हो तो उसमें भी एक WPS बटन दिया होता है। तो अगर आप एक के पहले अगर उसको ऑन करोगे और इसको ऑन करोगे तो ये विदाउट एनी पासवर्ड कनेक्ट हो जाएंगे आपस में। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। वाइफ के साथ नहीं होता है, WPS के साथ कनेक्ट होता है। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या है प्रोडक्ट, मतलब इसमें और कुछ क्या मिलेगा या सिंपल यही क्या है। तो सबसे पहले हमें यही देखने को मिल रहा है जो मिनी हमारा अडेप्टर है वाईफाई। काफ़ी मतलब सारी तरफ से पंप करा हुआ है। और देख लेते हैं इसमें हमें तो इसमें हमें मिली है एक क्विक स्टार्ट इंस्टॉलेशन गाइड और एक इसमें हमें CD मिली है। तो अब हम आते हैं अपना मेन जो हमारे पास प्रोडक्ट है, इसको थोड़ा पास से देख लेते हैं। खुल जा। तो ये देखिए, ये देखने में कुछ ऐसा अच्छा लग रहा है। काफ़ी मतलब डिज़ाइन है, जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो भी मेरे को काफ़ी अच्छी लग रही है। और ये देखो, और ये यहाँ से
ऐसे ओपन होगा। देखने में बिल्कुल आपको ये एक पेन ड्राइव जैसा लग रहा होगा, मगर ये है ये वाईफाई। और इसमें जो आपको WPS बटन बता रहा था वो ये है बटन। इसमें देखिए, इसको हम सिंपली प्रेस करेंगे तो विदाउट एनी पासवर्ड ये आपके कंप्यूटर से कनेक्ट हो जाएगा। तो इसका जो प्रिंट रेट बॉक्स पे दिया हुआ है वो 1400 है, मगर हमने बाय किया है 600 रुपीज़ का। मतलब इसके रेट हैं जो फ्लक्चुएट करते रहते हैं वो आपकी किस्मत के ऊपर है कि आपको कितने का मिलेगा ये। तो ये था इसका छोटा सा रिव्यू इसके बारे में। तो इस वीडियो को जल्दी जल्दी जाके लाइक करें, और हमारे 1000 सब्सक्राइब तो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, मगर हम चाहते हैं कि हमारे 200-300 मतलब सब्सक्राइबर बढ़ते जाएं। और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। और नेक्स्ट वीडियो बताओ आप किस चीज़ की बनाया जाए। अभी तो हम गेम की सोच रहे हैं, गेम हमने इंस्टॉल कर लिया है हिटमैन, तो उसका कंटिन्यू करेंगे हम गेम रिव्यू भी। थैंक यू फ्रेंड्स।